तो आज काम मिला है हमको इस डंपर में कंप्रेसर का, जो कंप्रेसर हवा नहीं बना पा रहा है, जो कि बनता है 7 kg। तो देखते हैं तुमको कि ये हमारा, ये देख सकते हो, ये कंप्रेसर है जिसमें पाना लगा है। अभी उसको डिमाउंटिंग करेंगे हम लोग, डिमाउंटिंग करके नीचे उतारेंगे। और ये देख सकते हो, उतार भी दिए हम लोग। और इसमें से अब खुलेगा जो चीज़, जिस पर हाथ धर के बताते हैं। ये देखो, उसका माउंटिंग है जिस पे 2 बोल्ट लगे हैं, उसको खोल के अलग करेंगे। दूसरा कंप्रेसर में लगेगा और ये दोनों खुलेगा, जो डीजल लाइन का था और ये हमारा एयर लाइन का था। और ये दिखा देते हैं माउंटिंग, जहाँ से अभी निकाले हैं हम लोग, जहाँ से दिखा रहे थे। ये देख सकते हो, ये हमारा गैस किट लगा है जो कि हम लोग एनाबॉन्ड से चिपकाए हैं। और वीडियो कैसा लगा गाइस, कमेंट में ज़रूर बताना। और